हमने एक बार किसी से पूछा कि आज तुम मंदिर नहीं गए। किसी ने कहा गुरुजी बहुत तेज ठंड पड़ रही है, अब इतनी तेज ठंड पड़ रही है तो मंदिर कैसे जाए। हमने कहा ठीक है, बहुत तेज ठंड पड़ रही है तो फिर तो रोटी बनाओगे नहीं। बनाओगे तो जब इतनी तेज ठंड पड़ रही है तुम मंदिर नहीं जा सकते तो इतनी तेज ठंड में खा कैसे सकते। बहुत तेज ठंड पड़ रही है, हम ऑफिस जाते हैं, बहुत तेज बारिश होती है, हम दुकान पर जाते हैं, अपना पूरा काम कर रहे हैं, तो फिर बहुत तेज ठंड बारिश और गर्मी में हम शंकर के पास क्यों नहीं जा सकते, उसके करीब में भी हमें